अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एनजेड जंगलावर चैनल पे खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। चलिए जी, आज आपको अपने 16 नंबर जोड़े का शौक़ कराते हैं। देखिए, शौक़ करें माशाल्लाह से, मेल का शौक़ करें। आइज़ देखें माशाल्लाह से मादी के नर के, कैसी चमकदार आँख है माशाल्लाह से। रिंग देखे कैसे वाजिया बिल्कुल, और क्लोज कर दिया कितना रखा है। लैज देखें नर का, टेल चेक करें कैसे बन टेल है माशाल्लाह से। ये हमारी मजबूरी है इनको ना काट के रखना, क्योंकि ऐसे जोड़े बनाए से नहीं बनते, बहुत टाइम लग जाता है इनको काट बनाने में। ऐसी नस्ल, ऐसे जोड़े। मैं इसके फ़ीमेल का भी आपको शौक़ कराता हूँ। ये फ़ीमेल देखें, शौक़ करें। मेल का भी शौक़ आपने किया, फ़ीमेल का भी कर लें। चेक करें आइज़, ऐसी खुशादा शफाफ आँखें हैं माशाल्लाह से मादी की। लैज देखें, मेल का भी शौक़ किया था लैज का, मादी का भी शौक़ करें। टेल देखें माशाल्लाह से मादी की। वेटलेस मादी, बिल्कुल वेटलेस मादी। पंजे देखें माशाल्लाह से मादी के। मैं छोड़ के शौक़ कराता हूँ आपको। देखिए जोड़ा देखें, कमेंट में माशाल्लाह लाजमी कह दीजिएगा। चेक करें जोड़ा, अगर किसी दोस्त को इनके बच्चे चाहिए तो वो भी आपको मिल सकते हैं। माशाल्लाह इंतहाई खूबसूरत आउट क्लास जोड़ा है बिल्कुल, और रिजल्टेड जोड़ा है बिल्कुल। हर तरह से इनको मेंटेन किया हुआ। और जो दोस्त चैनल पे न्यू है, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा, ताकि इस तरह के और भी अच्छे अच्छे जोड़े आपकी खिदमत में लेके हाजिर हो सकें। तब तक के लिए दे इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।